हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल विडेक्स रिव्यूज़ पर। आज मैं आप सबके लिए लाया हूँ हीरो कंपनी का कीबोर्ड, जो कि काफ़ी हल्का है, एवरेज है, प्राइस में भी लो है और इसमें सबसे ख़ास चीज़ मिलती है जो मैं आपको आगे बताऊँगा। तो देखिए, ये वो कीबोर्ड है, इसकी पैकिंग कर रखी है इन्होंने, इसके फीचर सीधे रखे। देखिए, चलिए इसे खोलते हैं। देखिए, इसकी ये निकला है, ये कीबोर्ड निकला है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने। इसे बाहर निकालते हैं, आइए। तो देखिए दोस्तों, उसमें से ये कीबोर्ड निकला है। हमने इसे ओपन किया, उसकी अनबॉक्सिंग की, उसमें कीबोर्ड ये निकला है। देखिए, आप चेक कर सकते हैं। पन्नी रिमूव करते हैं। देखिए, ये है वो कीबोर्ड। इसका अगर बैक बात करें, इसमें बैक भी सही दे रखा है। इसमें आपको स्टैंड दे रखे हैं। देखिए, ये इसके स्टैंड्स, ये फोल्डिंग स्टैंड है। आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं कीबोर्ड के साइज़ को। सबसे इसका जो वायर है वो 1.5 मीटर के आसपास है, चेक कर सकते हैं। इसके अंदर 140 कीज़ है जो सभी प्रोटेक्टेड हैं इस रबड़ के ज़रिए प्रोटेक्टेड है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आपका जो कीबोर्ड है वो बिल्कुल सेफ़ होता है। आपके कीबोर्ड की जो कीज़ हैं उसके अंदर कभी भी डस्ट नहीं जाएगी, क्योंकि ये जो रबड़ है आपको प्रोटेक्ट करेगा। आपका कोई पानी गिर जाता है कीबोर्ड के ऊपर तो भी बिल्कुल सेफ़ है आपका कीबोर्ड। इसमें जो एक एडिशनल फीचर दे रखा है वो ये है, इसमें साइन दे रखा है आर का, यानी रुपीज़ का साइन दे रखा है। आप चेक कर सकते हैं। देखिए, ये रहा, ये साइन दे रखा है रुपीज़ का, जो इसमें मिलता है आपको। इसमें नंबर लॉक भी मिलता है आपको। इस रबड़ के ज़रिए कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप देखिए, बड़े इजी वे में आपसे टाइपिंग कर सकते हैं। आपको प्रैक्टिस करनी है कीबोर्ड पर, वो भी कर सकते हैं इजी वे में, कोई दिक्कत नहीं। आपको स्टैंड करना, बड़ा करना है, आप इसे बड़ा कर सकते हैं स्टैंड। देखिए, ये बड़ा हो गया। छोटा करना है, छोटा कर लीजिए। तो नॉर्मल काफ़ी हद तक सही रेंज इसकी, काफ़ी हद तक अच्छा है। आपको मुझे रबड़ रिमूव करके दिखाता हूँ। ये देखिए, काफ़ी अच्छा लग रहा है। बिल्कुल एक आम जो कीबोर्ड होता है बिल्कुल वैसे ही कीबोर्ड है। इसमें सबसे अच्छी चीज़ है आपको, इसमें रबड़ दे रखी है, जैसे लैपटॉप में होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से उसमें भी रबड़ दे रखी है, जो कि आपको हर चीज़, आपके कीबोर्ड को हर चीज़ से सेव करती है। देखिए, ये IVMEI का है कीबोर्ड। बिल्कुल देखिए, स्पीड आपको देखिए बिल्कुल बड़ी ईजी वे में हो रहा है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। हर चीज़ बिल्कुल आसान तरीके से हो रही है। यदि हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये प्राइस अप्रॉक्सीमेट 450 रुपये का आपको मिलता है। इसका एक माउस भी आता है। उसका अगर आप दोनों कॉम्बो लेना चाहते हैं तो वो अप्रॉक्सीमेट आपको पड़ेगा 850 रुपये का। यदि आपको केवल कीबोर्ड ही चाहिए तो आपको पड़ता है 450 रुपये का। इसका अमेज़ोन में प्राइस अप्रॉक्सीमेट नहीं है। मैंने भी ये ऑनलाइन मंगाया था 450 रुपये का। तो मैं इस पर दोबारा रबड़ लगा देता हूँ, आपको दिखाता हूँ रबड़ कैसे लगती है। इसमें सिंपल सा कुछ नहीं करना है, आपको रबड़ लेनी है, इसके ऊपर लगानी है, बस लग गई। या आपको में पानी भी गिरता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ये 3 वो दे रखे हैं आपको, इंडिकेटर लाइट से रखी हैं, जो कि एक नंबर लॉक की होगी, एक कैप्सूल लॉक की लाइट हो गई, और एक आपकी होगी स्क्रॉल लॉक की होगी लाइट। इसमें ग्रिड ऑप्शन दे रहा, एंटर दे रखी है उन्होंने, दो एंटर हैं इसमें भी, जो लगभग सभी कीबोर्ड्स में आते हैं। तो काफ़ी हद तक ओवरऑल अच्छा कीबोर्ड है। यदि हम इसके फीचर की बात करें तो उसमें 104 की आती हैं। इसका जो USB केबल है वो 2.0 इंटरफेस के आता है। उसमें जो स्पेशल की दी जाती है वो है आर की, यानी रुपीज़ की दी जाती है, जो कि ये रही। देखिए, ये रहा $4 और R। जैसा कि मैंने आपको दिखाया, आप इसमें एक स्टैंड दे रखा है पीछे बैक की साइड, जिससे कि आप इसे छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। इसमें LED लाइट्स हैं, कैप्सूल लॉक है, नंबर सिस्टम के लॉक के लिए भी है। जो एक नॉर्मल उसमें होना चाहिए वो उसमें हर खूबी दे रखी है। और सबसे बड़ी बात है, ये लो रेंज में है, लो कॉस्ट है इसकी। तो यदि आपको एक कीबोर्ड चाहिए, मैंने इसमें लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में,
आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। यदि आपको उसका कीबोर्ड का कॉम्बो चाहिए, माउस भी चाहिए और कीबोर्ड भी चाहिए, तो मैंने उसका लिंक भी नीचे दे रखा है, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें